ये देखिए ऐसा लगाया हुआ था, ठीक है, ऐसा ये निकाल दी मैंने, ये पाइप खुल गई मेरी, इसको मैं साइड में रख देता हूँ, मैं दूसरा लेके आ रहा हूँ। कोई एक्सीडेंट नहीं है, मैं रिकॉर्डिंग कर दे, आई एम वन मैन आर्मी एंड ये सब एंगल में बनाए रखना है। देखिए एंगल ये वाला करेक्ट करना है। ये देखिए ये निकाल दिया हूँ मैंने, ये वाला निकाल दिया हूँ, तो पूरा पहले पड़ा हुआ था, ठीक है, इसमें साउंड अच्छा नहीं है। तो अभी ये दूसरा है ग्लोब एग्जॉस्ट से, ग्लोब कंपनी से एग्जॉस्ट, ठीक है, ये वाला इसका था, तो मैंने वो पहले खोल के इस दफ़े डाला हुआ था, तो मुझे वो साउंड अच्छा नहीं लगा, मुझे पुराना वाला ये ढोलकी साउंड ही अच्छा है, तो मैं ये वापस सेट कर रहा हूँ पुराना वाला। ये ढोलकी साउंड है, छोटा पाइप वाला, पंजाबी ढोलकी होता है, यही साउंड मुझे बहुत बढ़िया लगा था, तो मैं यही यूज़ करूँगा। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, यहाँ फिटिंग किया है, तो अगर मुझे यहाँ मिल जाता है करने के लिए, यहीं पर मैं फिटिंग करूँ। नहीं मिल रहा, आप साउंड सुन लीजिए, ठीक है। ऑन कर दिया उधर, यही साउंड मुझे पसंद।
सही है एकदम। तो ये वाला चीज़ जरूरत तो। और एक चीज़ और यहाँ से मुझे खोलना है, यहाँ पर है ये वाला चीज़ निकालना, ये वाला जो होल्ड करती है उसको टाइट करने के लिए, हवा निकल जाएगी। तो इसमें क्या होता है, ये वाला हाइलाइटर में मुझे पता चलता है कि मैं न्यूट्रल में आ गया हूँ, इसमें नहीं पता चलता था। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर ये दिख रहा है, ये नीचे यहाँ डालना, तो मैं ऐसा डाला, ये टाइट करता है इसको। ओके, हो गया काम खत्म, ये हो गया मेरा फिनिशिंग। हो गया, अब ये इतना टाइट है निकलेगा नहीं। ओके, धन्यवाद मेरे चैनल को देखने के लिए, धन्यवाद। मैं इस गाड़ी का ओनर नान थापा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल and support me. Bye bye.